दक्षिण पश्चिमी मानसून का प्रदेश में प्रवेश हो चुका है। अब तक प्री मानसून से अछूते रहे मारवाड़ में गुरुवार को दोपहर बाद इंद्रदेव मेहरबान हुए और जमकर बरसे। शहर में गली मोहल्लों चौराहों पर पानी ही पानी हो गया। जमकर बरसे मेघ से मौसम खुशनुमा होने के साथ लोगों के चेहरों पर रौनक छा गई। बारिश में भीगने का छोटे से लेकर बड़ों तक ने आनंद लिया। शहर में पिछले कई दिनों से बारिश का हो रहा इंतजार खत्म हो गया है। गुरुवार को दोपहर व शाम को तेज बारिश हुई। इस प्री मानसून की बारिश के कारण लोगों को धूप से राहत मिली, लेकिन उमस ने कहर बरपाना शुरू कर दिया। राजस्थान में मानसून की एंट्री का असर अब जोधपुर में नजर आ रहा है। आज दोपहर बादलों की आवाजाही के साथ जोधपुर के कुछ इलाकों में बारिश शुरू हो गई है। धीरे धीरे यह बारिश पूरे शहर में होने लगी। 1 बजे के बाद हल्की हवा के साथ बादलों ने अपना डेरा डालना शुरू कर दिया, जिससे तापमान में गिरावट महसूस की गई। बारिश शुरू होते ही शहर के अधिकांश इलाकों में बिजली सप्लाई बंद कर दी गई। इसके बाद शाम 3:45 बजे एक बार फिर बारिश ने पूरे शहर को भिगोया। इस दौरान तेज बारिश से लोगों ने गर्मी से राहत महसूस की, लेकिन उमस का जोर रहा। जिला प्रभारी मंत्री व शिक्षा मंत्री मदन दिलावर ने कहा कि सूरसागर उपद्रव के किसी भी दोषी को बख्शा नहीं जाएगा। इस घटना के लिए जो भी दोषी है उनके खिलाफ भजनलाल सरकार सख्ती से कार्रवाई करेगी। ये बात उन्होंने आज यहां सूरसागर में हुए उपद्रव के बाद प्रभावित इलाके के दौरे के दौरान कही। शिक्षा मंत्री मदन दिलावर गुरुवार को सूरसागर में पहुंचे, जहां उन्होंने पिछले दिनों उपजे तनावग्रस्त इलाके का दौरा कर प्रभावित लोगों से मुलाकात की। उन्होंने साफ शब्दों में कहा कि इस घटना के लिए जो भी दोषी है उनको बख्शा नहीं जाएगा। उन्होंने क्षेत्र में हुए पथराव के दौरान घायल हुई लाजवंती देवी के घर जाकर उनसे मुलाकात की। मंत्री दिलावर ने आश्वासन दिया है कि इस मामले में जो भी दोनों हो उसके खिलाफ सख्त कार्रवाई होगी। उन्होंने कहा कि लाजवंती देवी की आंख को बहुत ज्यादा नुकसान हुआ है। इसमें जो भी अपराधी है उस पर कानून का शिकंजा कसा जाएगा, उन्हें छोड़ेंगे नहीं। दिलावर ने क्षेत्र के कई लोगों से मुलाकात कर हालात जाने। दिलावर ने घटना क्षेत्र का भ्रमण भी किया। इस दौरान पुलिस के अधिकारी भी मौजूद रहे। शहर विधायक अतुल भंसाली ने गुरुवार को नगर निगम के कर्मचारियों व अधिकारियों के साथ बरसाती नालों का निरीक्षण किया। उन्होंने बरसाती नालों की साफ सफाई और क्षतिग्रस्त नालों का निर्माण शीघ्र करवाने के निर्देश दिए। शहर विधायक अतुल भंसाली ने शहर के बरसाती नालों का निरीक्षण कर व्यवस्थाओं का जायजा लिया। उन्होंने संबंधित अधिकारियों को शीघ्र नालों का निर्माण पूरा करने के निर्देश दिए। उन्होंने मानसून को देखते हुए सभी नालों की सफाई और मलबा हटाने का काम प्राथमिकता से पूरा करने के निर्देश दिए। उन्होंने कहा कि इसमें किसी भी प्रकार की कोताही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। उन्होंने कहा कि आमजन की परेशानी दूर करने के लिए संवेदनशीलता के साथ नालों की सुधार की योजना बनाई जाए। उन्होंने निगम आयुक्त को शहर के सभी नालों के सुधार एवं उनसे संबंधित अन्य कार्यों के लिए योजना बनाकर कार्य तत्काल पूर्ण करने के निर्देश दिए। उन्होंने संबंध माननीय विधायक महोदय जी ने नाले का इंस्पेक्शन किया, तो हमने सारे पब्लिक से भी बात किया है, जो इश्यूज है फाइंड आउट किया। हमारे नालों में जो अभी थोड़ा बहुत और भी सफाई का काम है उसको हम कराएंगे, और जो जन हानि नहीं हो, प्राण हानि नहीं हो, इसके लिए जो भी प्रिवेंटिव मेजर्स करना है तो उस पर भी हम काम किया जाएगा। पुलिस कमिश्नरेट द्वारा अंतर्राष्ट्रीय नशा उन्मूलन दिवस रिजर्व पुलिस लाइन से एक रैली का आयोजन किया गया। वाहनों पर नशा मुक्ति के संदेश देते हुए रैली शहर के प्रमुख मार्गों से गुजरी। युवा जागरूक नागरिकों को नशा मुक्ति के खिलाफ संदेश दिया। रैली को जोधपुर कमिश्नरेट मुख्यालय के डीसीपी शरद चौधरी ने हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। डीसीपी शरद चौधरी ने रैली को हरी झंडी दिखाकर रवाना करने के बाद कहा कि नशे के खिलाफ मुहिम चलाई जा रही है। रैली के माध्यम से लोगों को जागरूक किया जा रहा है। आज का युवा नशे का आदी हो रहा है, उसे नशे से कैसे दूर रखा जाए, इसके लिए बृहद स्तर पर प्रयास होने चाहिए। मुख्यमंत्री आयुष्मान योजना में मरीजों के इलाज में अस्पतालों में लूट मची है। इलाज के नाम पर मरीजों से रुपए वसूल जा रहे हैं। शहर के राधा मोहन महारोत्तरा ग्लोबल अस्पताल तलहटी में गजब का खेला चल रहा है। यहाँ आने वाली भोली भाली जनता को इलाज के नाम पर ठगा जा रहा, या यूं कहे कि अस्पताल प्रबंधन के जिम्मेदार खुलेआम लूट रहे हैं। राज्य सरकार की महत्वाकांक्षी योजना में कैशलेस इलाज होने के बाद भी अस्पताल प्रबंधन के जिम्मेदार रुपए वसूल रहे हैं।
मुख्य चिकित्सा एवं स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर राजेश कुमार ने एक आदेश जारी कर राधा मोहन महरोत्तरा ग्लोबल अस्पताल तलहटी को तलब करते हुए मुख्यमंत्री आयुष्मान आरोग्य योजना के तहत प्रार्थी से ली गई राशि को लौटाने के निर्देश दिए हैं। आदेश के मुताबिक डॉक्टर राजेश कुमार ने बताया कि मुख्यमंत्री आयुष्मान आरोग्य योजना के तहत प्रार्थी दिनेश कुमार ने राजस्थान संपर्क पोर्टल पर परिवाद दर्ज कर बताया कि राधा मोहन महरोत्तरा ग्लोबल अस्पताल ट्रोमा सेंटर आबू रोड में उसकी पुत्री के उपचार के लिए लग गया था, जहां उसकी पुत्री स्नेहा के पेट संबंधी रोग का ऑपरेशन किया गया, जिसके राधा मोहन महरोत्तरा ग्लोबल अस्पताल की ओर से 8,300 रुपए भी लिए गए, जबकि राज्य सरकार की ओर से योजना पूर्णतः कैशलेस है। मैं कुछ दिनों से मेरे पेट में बहुत दर्द हो रहा था, तो हमने डॉक्टर के पास चेक कराया तो मेरे अपेंडिक्स निकली थी, इसलिए हमने ट्रॉमा सेंटर में ऑपरेशन कराया चिरंजीवी योजना के थ्रू, और फिर भी हमसे 8,000 रुपये लिए गए। मेरे पास भी एक लड़की थी पास में शीतल लोहार, उससे उन्होंने भी चिरंजीवी योजना के थ्रू ऑपरेशन कराया, फिर भी उनसे 22,000 रुपये लिए गए। जब मेरे पापा ने उनसे डॉक्टर को बोला तो वो बोलते CMHO कौन होते हैं। चिरंजीवी योजना के अंतर्गत उसका ऑपरेशन हुआ और फिर भी इसके बावजूद भी हमारे से 8,300 रुपये लिए गए। फिर मैंने 181 पे कार्रवाई करते हुए कार्रवाई की, तब जाके वहाँ CMHO सर के निर्देश पर हमारे को राशि लौटाने के आदेश दिए गए। तो CMHO सर के आदेश के मुताबिक पर भी हॉस्पिटल वालों ने मुझे डॉक्टर विशाल वर्मा ने बताया कि CMHO कौन होता है, हमारे पेमेंट कौन करेगा, हमारे से अभद्र व्यवहार करते हुए हमारे को तो अभी तक पेमेंट नहीं दिया गया। ये थे आज के मुख्य समाचार। विस्तार से जानने के लिए पढ़ते रहिए दैनिक नव ज्योति। दैनिक नव ज्योति के YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और ताज़ा अपडेट के लिए बेल आइकॉन दबाएं।